हेलो दोस्तों, आप सभी का फिर से आपके अपने चैनल गुड टाइम में स्वागत है। दोस्तों देख सकते हैं आज हमारे पास कितने ढेर सारे खिलौने मिल चुके हैं दोस्तों, जो कि बहुत ही बढ़िया लग रहे हैं। अब हम इन खिलौने का इनको इस पैकेट से बाहर निकाल लेते हैं और देखेंगे ये कौन सा खिलौना नज़ारा। अरे भाई ये तो मुझे टॉप लग रहा है। अरे भाई ये तो तोप लग रहा है। चलो इसे चला कर देखते हैं। चलो छोड़ो ये अरे भाई ये देखो, ये तो खतरनाक का सिंबल लग रहा है। ओ भाई ये तो बहुत ही बढ़िया लग रहा है। ये देख सकते हैं इसकी आंखें रेड कलर की हैं दोस्तों। अरे भाई ये कौन सा, अरे ये तो स्टार लग रहा है। ये भी बहुत ही गजब। अरे भाई ये तो चल ही नहीं रहा है। चलो इसका चार्जिंग ख़त्म है, इसे साइड में रख देते हैं दोस्तों। लेकिन ये चार्जिंग वाला है दोस्तों, बहुत ही बढ़िया है। और कौन सा, ये देखो येलो कलर का। ओ भाई ये बाइक कितनी बढ़िया लग रही है दोस्तों, ये देख सकते हैं। बहुत ही अच्छा लग रहा है। वाह ये तो चलने में अमेजिंग लग रहा है दोस्तों। वाह बहुत ही। अरे भाई एक और कार मिल चुकी है। चलो इसे भी बाहर निकाल लेते हैं और देखते हैं। अरे भाई ये देखो, ये तो और भी बढ़िया लग रही है। ये देख सकते हैं, हमको बहुत ही बढ़िया बढ़िया खिलौने देख सकते हैं। हमारे पास देख सकते हैं दो तोप है, जो कि जिससे फायर किया जा सकता है दोस्तों। और ये खतरनाक का सिंबल मिला है और एक स्टार मिला है दोस्तों, जो कि चार्जिंग से चलता है दोस्तों। ये देख सकते हैं बाइक मिली है हमको। कितनी कितनी बाइक मिली है? 3 बाइक मिल चुकी है दोस्तों। ये कौन सा चीज़ है दोस्तों? ये देख सकते हैं, ये हमको तो अरे भाई ये देखो, ये कोई खिलौना है जिसका मुंडी हिलाने पे हिलता है दोस्तों। ये देखो कितना गजब का लग रहा है दोस्तों। ये देखो नीचे स्प्रिंग लगा हुआ है दोस्तों, जिससे ये काम करता है। वाह बहुत ही बढ़िया लग रहे हैं दोस्तों। हमको इतने ढेर सारे खिलौने मिल चुके हैं और बहुत ही बढ़िया लग रहा है। वाह आज तो मज़ा आ गया दोस्तों। ये कुरकुरे के पैकेट में निकलता है दोस्तों। हमको इतने ढेर सारे खिलौने निकले थे और मैं सोचा आप सभी को दिखा दूँ।